Hello guys, welcome to my YouTube channel. Myself Divya and let me show you people a day in my life. आज हम लोग जल्दी उठ गए थे और हमें जाना था झरेल के बालाजी। झरेल के बालाजी हमारे घर से ऑलमोस्ट 25 से 30 किलोमीटर की डिस्टेंस पे है। हम लोग बाई कार जा रहे हैं और ये देखो मैं आपको बता रही हूँ यहाँ का व्यू, क्या मस्त व्यू है। यहाँ से पूरे देखो ये पूरे पहाड़ दिख रहे हैं, सरसों के खेत हैं यहाँ से। फाइनली हम पहुँच गए थे मंदिर में जाकर हमने किए भगवान के दर्शन। जय बजरंगबली आप भी फटाफट से कमेंट में लिख दीजिए। और दर्शन करने के बाद हम लोग जैसे घर की तरफ आ रहे थे तो हमें सियार दिखा, और एक ही नहीं बहुत सारे दिखे। और ऐसे ही प्यारी वीडियोज़ के लिए डू लाइक एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय।